अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। एक उस्ताद की मिसाल बारिश जैसी है और तलबा की मिसाल ज़मीन जैसी। जिस तरह बारिश हर जगह बरसती है, पत्थरों पर, पहाड़ों पर, लहलहाते खेतों पर या गंदगी के ढेरों पर, लेकिन उसका इम्पैक्ट मुख्तलिफ होता है। जब बारिश पत्थरों पर, पहाड़ों पर बरसती है तो पत्थर की सेहत में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो पत्थर का पत्थर रहता है। जब बारिश का पानी किसी खेत को, किसी लहलहाते सब्ज़ाजार को पड़ता है तो उसके सब्ज़े में, उसके फलों में और इजाफा हो जाता है। लेकिन अगर बारिश का पानी गंदगी के ढेर पर पड़ता है तो उसकी बदबू में इजाफा होता है। यही हाल तलबा का है। जो तलबा अपने टीचर का लेक्चर बगौर सुनते हैं और उसको समझते हैं, वो लहलहाते खेत की मानी दें। जो तलबा टीचर का लेक्चर सुनते हैं और सुनी अनसुनी कर जाते हैं, वो पत्थरों की मानी दें। और जो लेक्चर के दौरान डिस्टर्बेंस पैदा करते हैं, वो गंदगी के ढेर की मानी दें।